नमस्कार, आप देख रहे हैं अनलिमिटेड एनर्जी। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंजन में जो नॉकिंग साउंड होता है वो किस वजह से होता है और इसकी क्या वजूहत होती है, क्या मतलब किस रीज़न से इंजन में नॉकिंग होता है और इसकी वर्किंग क्या होती है। अगर नॉकिंग हो रहा है तो किस स्ट्रोक में हो रहा है, क्योंकि इंजन में 4 स्ट्रोक होते हैं। तो आइए देखते हैं। अब यहाँ देखिए, यहाँ मैंने चारों स्ट्रोक बताया स्लो डाउन करके। पहला इनटेक स्ट्रोक है, सेकंड कंप्रेसर स्ट्रोक, थर्ड पावर और चौथा एग्जॉस्ट। यहाँ आप थोड़ा स्लो में देख सकते हैं। देखिए, जब पिस्टन नीचे जा रहा है तो ये सक्शन स्ट्रोक है, इनटेक स्ट्रोक, और जब ऊपर जा रहा है तो कंप्रेशन। और जब स्पार्क प्लग में से देखिए स्पार्कलिंग हो रहा है और नीचे जा रहा है पिस्टन, तो ये पावर स्ट्रोक। और लास्ट में जो आपका एग्जॉस्ट वॉल्व खुल रहा है, एग्जॉस्ट स्ट्रोक। तो इस स्लो डाउन में भी आप चारों स्ट्रोक देख सकते हैं, वर्किंग देख सकते हैं पिस्टन की और इंजन की। अब इंजन नॉकिंग जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि नॉक सेंसर इंजन में क्या काम करता है। नॉक सेंसर देखिए स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का दिखता है, और नॉक सेंसर का बेसिकली वर्क ये होता है, जब इंजन नॉकिंग करने लगता है या पिंगिंग करने लगता है तो ये ECM को सेंस करता है, ECM के पास सिग्नल भेजता है। ECM उसी के अकॉर्डिंगली इंजन में एयर और फ्यूल के मिक्सचर बरोबर करता है। तो ये है नॉक सेंसर, आप देख सकते हैं। इसकी मैं लोकेशन भी आपको बताता हूँ कहाँ होता है ये देखिए, ये इंजन ब्लॉक पर होता है नॉक सेंसर। मोस्ट ऑफ हर व्हीकल में आपको इंजन ब्लॉक पर ही मिल जाएगा। अलग अलग होगा, किसी में आगे की तरफ होगा, किसी में पीछे की तरफ, मगर ये इंजन ब्लॉक में पर ही दिया होता है नॉक सेंसर। और थोड़ा अलग अलग टाइप का भी होता है, किसी में वायर वाला होता है, किसी में सॉकेट वाला। ये देखिए, कुछ इस प्रकार का भी नॉक सेंसर आपको देखने को मिल जाएगा मोस्ट ऑफ व्हीकल में। और कुछ जैसा मैंने पहले बताया था कि सॉकेट के साथ ही नॉक सेंसर होता है, उसमें अलग से वायर जॉइंट होता है। तो वो एक नॉक सेंसर और ये एक नॉक सेंसर, दोनों का काम एक ही है, बस बनावट थोड़ी अलग अलग है। अब इस वीडियो में आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ देखिए, यहाँ सेकेंड स्ट्रोक से ये वीडियो स्टार्ट हो रहा है। तो जो सेकेंड स्ट्रोक आप देखेंगे तो ये देखिए, सेकेंड स्ट्रोक होने से पहले ही, सेकेंड स्ट्रोक जब हो रहा है यानी कंप्रेस हो रहा है, उसके बीच में ही पावर स्ट्रोक हो जा रहा है। यानी जो इग्निशन है, स्पार्कलिंग है, जो मतलब ब्लास्ट होता है इंजन में, सिलेंडर में, वो पहले ही हो जा रहा है। इसकी वजह ये होती है कि जो इनटेक एयर फ्यूल है, एयर और फ्यूल का मिक्सचर, वो प्रॉपरली मतलब सिलेंडर में नहीं आ रहा है जितना मात्रा में, जितनी मिकदार में आना चाहिए सिलेंडर में। और इसका एक रीज़न ये भी है कि जो एयर में डस्ट पार्टिकल या एयर बहुत ज़्यादा गर्म होती है। और इसका दूसरा रीज़न ये भी है कि स्पार्क प्लग जो है अच्छी क्वालिटी का नहीं होता है, वो वक्त से पहले ही गर्म हो जाता है, जिसके कारण पावर स्ट्रोक होने से पहले ही यहाँ पर इग्निशन हो जाता है। जो देख सकते हैं आप, जैसे ही सेकंड स्ट्रोक कंप्लीट होने ही वाला है, उससे ही पहले ये यहाँ इग्निशन हो जा रहा है, स्पार्क हो जा रहा है, ये देखिए। तो ये ख़राब स्पार्क प्लग होने की वजह से होता है मोस्ट ऑफ, और ज़्यादातर एयर और फ्यूल का मिक्सचर बरोबर नहीं आता है, उसकी वजह से होता है। तो इसकी 3 मेन वजूहत भी मैं आपको बताता हूँ। इसका पहला रीज़न तो है नॉकिंग होने का इम्बैलेंस एयर फ्यूल मिक्सचर। कंबशन चैम्बर में इम्बैलेंस, यानी फ्यूल कम आ रहा है एयर के साथ, या तो एयर कम आ रही है फ्यूल के साथ। इसकी वजह से भी आपके कंबशन चैम्बर में नॉकिंग हो सकता है। और इसके कॉजेस हो सकते हैं, ये देखिए मैंने दिया है, इफ़ इंटरनल कंबशन चैम्बर इज नॉट गेटिंग द प्रॉपर बैलेंस ऑफ एयर एंड फ्यूल मिक्सचर टुगेदर फॉर कंबशन, देन इट विल कॉज द फ्यूल टू अनइवनली बर्न। यानी आपका फ्यूल ज़्यादा बर्न होने लगेगा। If this continue on a regular basis, the cylinder wall and piston will be damaged। यानी आपकी सिलेंडर वॉल्स जो होती है सिलेंडर बोर्ड के अंदर, वो डैमेज हो सकती है, पिस्टन आपका डैमेज हो सकता है, और आपका इंजन सीज भी हो सकता है। और ये एक कॉजेस हो सकता है नॉकिंग का, यानी एयर और फ्यूल का इम्बैलेंस मिक्सचर आपके सिलेंडर में आ रहा है। तो
इसका दूसरा कॉज होता है कि आप अगर हाईली परफॉर्मेंस व्हीकल चला रहे हैं और आपने लो परफॉर्मेंस लो ऑक्टेन फ्यूल आपकी गाड़ी में डाल के रखा है, तो उसकी वजह से भी ये नॉकिंग हो सकता है। देखिए यहाँ दिया हुआ है, इफ़ यू आर ड्राइविंग अ हाई परफॉर्मेंस व्हीकल दैट नीड्स अ हाईली कंप्रेस्ड फ्यूल एंड एयर मिक्सचर, देन यू विल नीड फ्यूल विद हाई ऑक्टेन रेटिंग ऑफ 91 और अबव। ये ऑक्टेन, हाईली ऑक्टेन और लो ऑक्टेन क्या होता है, इस पर मैं सेपरेटली वीडियो अलग से बनाऊंगा, इसके लिए बने रहिए मेरे साथ। बट अब इसके आगे का, बट इफ़ द ऑक्टेन रेटिंग इज़ टू लो द एयर एंड फ्यूल मिक्सचर विल इग्नाइट बिफोर द स्पार्क। यानी अगर आपने प्रॉपर फ्यूल नहीं डाल रखा है, उसकी रेटिंग लो है, तो वो स्पार्क होने से पहले, यानी पावर स्ट्रोक होने से पहले ही आपका फ्यूल बर्न हो जाएगा। इसकी वजह से नॉकिंग करने लगेगा इंजन। और इसका तीसरा रीज़न, लास्ट बट नॉट लीस्ट, इनकम्पैटिबल स्पार्क प्लग। यानी स्पार्क प्लग आपने लो क्वालिटी का डाल के रखा, और ये स्पार्क प्लग में भी क्वालिटी होती है, इसमें अलग अलग टाइप्स होती है। वो टाइप्स और फ्यूल ऑक्टेन जो है, हाईली ऑक्टेन और लो ऑक्टेन, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो बने रहिए मेरे साथ। अभी ये समझिए कि इनकम्पैटिबल स्पार्क प्लग, यानी स्पार्क प्लग आपका टाइम से पहले ही गर्म हो जाता है लो क्वालिटी के होने के कारण, तो उसकी वजह से भी ये कॉजेज़ होता है आपका नॉकिंग होने का। तो ये आपका तीसरा कॉजेज़ है।